कहाँ गया अब तक 2 दिन से? बता कहाँ गया हुआ था? तेरी इतनी फिक्र हो रही थी, ऐसे भाग जाता है रोज रोज? कहाँ भाग जाता है भाई? अय्याशिया करने जाता है दोस्तों के साथ, नाइट आउट चलने? समझ नहीं आती क्या? क्या म्याओ म्याओ? बेटा तेरी इतनी फिक्र हो रही थी और तुझे बाहर जाके लड़ाइयाँ करनी है, पूरी चोट लगवा रखी सर पे है? दिख मत जाइए तू अगली बार, बाहर दिख मत जाइए, बेल्टों से पिटेगा, समझा? नाइट आउट होना नहीं चाहिए। वो तेरे काले काले दोस्त आ जाते हैं, लहरी हो रही है, जो दूसरा बंदा है गोरा सा, दोनों को मारूंगा, तुझे भी मारूंगा।